ओके दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बताया था, अगर आप चाह रहे हो मैं आपका मशीन रिपेयर करूं तो आप ज़रूर मेरे पास भेज सकते हो। और यहाँ पे मेरे पास एक मशीन आ चुका है और ये देखिए प्रीतम भाई ने भेजा है। ये वेस्ट बंगाल से आया है, उड़ीसा टेक्निकल से। तब यहाँ पे लिखा है मेरा नाम और यहाँ पे प्रीतम भाई का नाम लिखा है और ये इंडिया पोस्ट से ही आया है। और मैं आपको दिखाऊँ, यहाँ पे देखिए उसको आपको कॉस्ट पड़ा 84 रुपीज़। यहाँ पे देखिए ये 84 रुपीज़ पड़ा है आपको अगर आप भेजोगी मशीन। तो ये एंगल ग्राइंडर है शायद, मैं खोला नहीं हूँ, मैं खोल के बाद दिखाऊंगा आपको। और ये एंगल ग्राइंडर है और ये 84 रुपीज़ इंडिया पोस्ट में पड़ा है। अगर आप मेरे पास भेज रहे हो तो 84 रुपीज़ ही लगेगा आपको और यहाँ से मैं जो भेजूंगा वो फ्री रहेगा और जितना भी इसमें खर्चा रहेगा आपका रहेगा। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं, इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये भाई ने भेजा है तो इसमें दिक्कत क्या है, पूरा परफेक्टली काम करेंगे और भाई को फिर भेजेंगे। और चलिए अगर आपको भेजना है तो ज़रूर भेजिए, एड्रेस मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जो भी आप मशीन भेज रहे हो पहले आप मुझे मॉडल नंबर बताइए दीजिए, फिर मैं आपको कंफर्म कराऊंगा और फिर ज़रूर भेजिएगा। एड्रेस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको साइड में मिल जाएगा, नीचे भी मिल जाएगा, कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और इसमें कोई भी स्पेयर पार्ट्स की ज़रूरत है आप मेरा वेबसाइट चेक कर सकते हो, वेबसाइट कर लेंगे आपको यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगा। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। यहाँ पे देखिए मैं खोल लेता हूँ इसको नॉर्मली। ये देखिए ये एंगल ग्राइंडर है, ये बोस का एंगल ग्राइंडर है। ओके, इसमें दिक्कत क्या है मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा। ओके, ये सबसे पहले दोस्तों हमको मशीन को चेक करना है, इसमें दिक्कत जो भी है हम उसको सॉल्व करेंगे। जो भी दिक्कत है मैं उसको सॉल्व करके आपको दिखाऊंगा। और यहाँ पे देखिए मैं उसको पावर सप्लाई में दे दिया और यहाँ पे ये सीरीज बल्ब है। ओके, ये मशीन चल रहा है लेकिन थोड़ा अर्थ सा साउंड कर रहा है, शायद ये हीटिंग का प्रॉब्लम हो सकता है। जो भी प्रॉब्लम है पूरा सॉल्व करेंगे। थोड़ा कंटिन्यू चला लेते हैं। ओके, यहाँ पे देखिए दोस्तों ये हीटिंग का प्रॉब्लम इसमें नहीं है लेकिन ये साउंड आ रहा है, तो इसके वजह से ये भेजा गया है मेरे पास। तो इसको मैं सॉल्व करूँगा। तो सब कुछ हमको खोलना पड़ेगा और देखना पड़ेगा इसमें क्या दिक्कत है। ओके, यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ T20 मल्टी स्क्रूड्राइवर। सबसे पहले हम इसका हेड खोलेंगे यहाँ पे। ओके, यहाँ पे देखिए ये लोकल गियर इसमें यूज़ किया गया है और ये गियर भी डैमेज हो चुका है। यहाँ देखिए यहाँ से ये डैमेज हो चुका है। ओके, तो चलो इसमें कोई दिक्कत नहीं, इसको हमको चेंज करने के बाद भी हो जाएगा। इधर इसमें लोकल यूज़ कर सकते हैं, अर्जेंट भी यूज़ कर सकते हैं, कस्टमर के हिसाब से डिपेंड करता है। तो यहाँ से हम वो पहला प्रॉब्लम यहाँ पे पता चल गया, जो साउंड का आवाज़ का आ रहा था। फिटिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि मैं कंटिन्यू चला लिया। अगर कोई दिक्कत होता तो लगभग 1 मिनट के अंदर ये हीट हो जाएगा, लेकिन हीट नहीं है। तो इसका मतलब है यहाँ पे ये गियर कहीं प्रॉब्लम है और ये पहला प्रॉब्लम हमारा निकल के आ गया। फिर हम यहाँ पे बैक कवर खोलेंगे। यहाँ से हमको स्टार यूज़ करना पड़ेगा यहाँ से हम इसको खोलने के लिए। तो यहाँ से हम कार्बन निकालेंगे। कार्बन भी इसमें लोकल यूज किया गया है। यहाँ पे देखिए कार्बन भी लोकल है। यहाँ पे ये देख सकते हो ये कार्बन भी लोकल कार्बन यूज किया गया है। दोनों साइड से आपको कार्बन खोलना पड़ेगा। ये देखिए ये लोकल कार्बन है। चलो यहाँ से हम उसका
हेड का जो स्क्रू रहता है उसको खोल लेते हैं। यहाँ से देखिए हेड का स्क्रू निकल गया। मैं उसका हेड को निकाल लेता हूँ। ओके, यहाँ पे हेड का ये जो पोजीशन रहता है, आप जरूर ध्यान दीजिए, ये जो यहाँ पे जो घाटी रहता है, ये देखिए जो घाटी रहता है ये कभी कभी टूट जाता है, तो ये जरूर ध्यान दीजिएगा जब आप मशीन खोलो, इसके ऊपर आपको ध्यान रहना चाहिए। अगर ये टूट जाएगा या कोई भी पॉइंट यहाँ पे टूट जाएगा, ये जो घाटी रहता है, तो यह आपका जो मशीन वाइब्रेशन हो सकता है, हीटिंग का प्रॉब्लम बहुत रहेगा। और यहाँ पे उसका जो सेल रिंग रहता है ये भी इम्पोर्टेंट है, और ये सेल रिंग आप नहीं लगाओगे तो ये भी हीटिंग का प्रॉब्लम रहता है। सेल रिंग के वजह से आपका मशीन हीट हो सकता है। इसको अगर आप बहुत मिस्त्री इसको मालूम नहीं है क्या है कैसा है, इसको क्यों यूज़ किया जाता है, उसको खोल के फेंक देता है, तो इसके वजह से आपका आर्मेचर कल दोनों डैमेज हो सकता है, जल भी सकता है, तो ध्यान दीजिए। और ये यहाँ पे लगता है। ओके, अगर ये खा जाएगा, ये जो सेल रिंग खा जाएगा या फिर ये डैमेज हो जाएगा, जो घाटी डैमेज हो जाएगा, तो आपका मशीन हीटिंग का प्रॉब्लम रहता है, हीट होगा, प्लस ये आर्मेचर का जल भी सकता है। ये ध्यान दीजिए, इधर ये खराब होने से, ये टूटने से ये दिक्कत होता है, नहीं तो ये खराब होने से दिक्कत होता है। अगर इसको निकाल के फेंक दोगी तो भी दिक्कत होता है, ये ध्यान दीजिएगा। तो ये जब मशीन खोलते हो तो इसके ऊपर ध्यान जरूर रहना चाहिए। ये हमारे साइड में रहेगा, और यहाँ से हमको क्या करना है, मशीन को ऐसे पीटना है, चारों तरफ से पीटना है। अगर एक तरफ से नहीं निकला, चारों तरफ से पीटिए। ओके, तो यहाँ से ओके, ये नहीं निकल रहा है, थोड़ा डैम पूरा यहाँ से जाम है, देखिए। और ये देखिए, ये जो कवर रहता है उसका रबर रिंग रहता है, वो यहाँ पे जाम है, तो इसलिए नहीं निकल रहा है। तो थोड़ा हम दोबारा कोशिश करेंगे। ओके, अगर आपका ये नहीं निकल रहा है तो ये ध्यान दीजिएगा। और यहाँ से ये जो लेड रहता है, इस सबको आपको ढीला करना पड़ेगा, क्योंकि कभी कभी ये कॉइल के साथ ऊपर उठ जाता है। अगर ये जाम हो जाएगा तो कॉइल से ये जो लेड रहता है वो टूट जाएगा, डिस्कनेक्ट हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, आप जब भी ये काम करो तो इसके ऊपर ज़रूर ध्यान दीजिएगा। अगर निकल रहा है तो सही बात है, अगर ये आर्मेचर के साथ कॉइल निकल रहा है तो इसका जो पिन है उसको निकाल लीजिए। लेकिन ये शायद ये आर्मेचर अलग उठ जाएगा, तो मैं कोशिश करता हूँ। ओके, आपको यहाँ से ही पीटना है, यहाँ से पीटोगे तो और टाइट होगा यहाँ से, लेकिन यहाँ से ये निकल जाए ऊपर से। थोड़ा कोशिश कीजिए, ये निकल जाएगा। ये थोड़ा दिक्कत है इसमें, तो मैं आपको आगे बताऊंगा क्यों ये नहीं निकल रहा है। तो यहाँ पे कहाँ पे प्रॉब्लम है, तो थोड़ा पीटोगे तो ये ओके। यहाँ पे देखिए, कॉइल के ऊपर जरूर ध्यान दीजिएगा, ताकि ये कॉइल का लीड ना ओके, ये निकल गया। चलो, ओके, यहाँ पे देखिए इसका जो रबर रिंग रहता है, यहाँ पे देखिए इसका हालत कैसा हुआ है। ओके, ये देखिए। ओके, यहाँ पे मैं आपको बताऊं ये गियर क्यों खराब हुआ है। तो मेन खराब होने का कारण ये है, अगर आपका ये नहीं रहेगा यहाँ से, और ये देखिए पूरा ढीला होता है, तो ये आर्मेचर ऐसे हिलता है। आर्मेचर हिलने के बाद यहाँ पे टॉर्च भी हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे टॉर्च भी हुआ है, थोड़ा थोड़ा स्पॉट आया। आप यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा स्पॉट है, क्योंकि देखिए नीचे तरफ आपका प्रॉब्लम है, नीचे तरफ आपका ये सेल्डिंग लगा है, तो नीचे तरफ ही ये स्पॉट हुआ है, मतलब ये कॉइल से टॉर्च हुआ है नीचे तरफ। यहाँ पे भी मैं आपको कॉइल को निकाल के दिखाऊंगा कहाँ पे टॉर्च हुआ है। और यहाँ से देखिए, अगर ऊपर में कोई दिक्कत होता है, ऊपर का बेरिंग आप ऐसे पहचान पाओगे तो कौन सा बेरिंग क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम रहता है। देखिए नीचे वाला बेरिंग, आइदर नीचे वाला कोई बेरिंग टूटाएगा, 607 का बेरिंग टूटेगा, या फिर ये सेल्डिंग खराब होगा, तो नीचे से ये टॉर्च होगा। ऊपर में कोई दिक्कत होगा तो ये ऊपर में टॉर्च होगा। लेकिन हम यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी यहाँ पे टॉर्च नहीं है, आइदर इसमें बेरिंग का यहाँ पे नीचे वाला बेरिंग प्रॉब्लम है, तो ये नीचे वाला जो यहाँ पे ऊपर वाला जो पोजीशन रहता है वो टॉर्च नहीं हुआ है, मतलब इसमें लगभग ये सब कुछ सही सलामत है। अब बेरिंग वो बात में चलेंगे, लेकिन ज़्यादा डैमेज इसमें ऊपर वाला पोजीशन नहीं हुआ है। नीचे वाला पोजीशन ये जो सेल रिंग रहता है, रबर रिंग रहता है, तो ये जो रबर रिंग रहता है वो खराब हुआ है। ओके, अभी देखिए मैं आपको कॉइल को भी निकाल कर दिखाऊंगा। तो यहाँ से हमको क्या करेंगे, उसको पूरा निकाल लेंगे। ओके, ओके, ये देखिए यहाँ पे एक प्रॉब्लम निकल गया। ये देखिए, ये जो क्लैंप है, देख सकते हो, ये जो क्लैंप है ये डैमेज हो चुका है। ये देखिए, ये देखिए, ये जो क्लैंप है ये डैमेज हो चुका है, तो इसको भी हम रिप्लेस करेंगे। और यहाँ से ये जो क्लैंप को भी निकाल लेते हैं। ओके, हमारा सब क्लैंप निकल गया। ओके, ये कनेक्टर सबको आपको सीधा करना है,
फिर आपको आसानी से ये देखिए पूरा ढीला हो चुका है। तो इसको आपको यहाँ पे निकालना है। जैसे कि मैं आपको बताया था, कॉइल खोलने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि कहाँ पे टॉर्च हुआ है। यहाँ पे देखिए टॉर्च हुआ है यहाँ पे आर्मेचर, मतलब ये नीचे वाला सेल रिंग, ये जो सॉरी ये नीचे वाला जो रबर रिंग है ये खराब हो गया दोस्तों। इसको रबर रिंग बोलते हैं और नीचे यहाँ पे ये जो है ये सेल रिंग बोलते हैं इसको। तो ये गड़बड़ी हो रहा है मेरे से। और यहाँ पे ये जो रबर रिंग है तो ये नीचे से लगा था, ये खराब हो गया, तो इसके वजह से नीचे से ये टॉर्च हुआ है कॉइल से आर्मेचर। तो ये ध्यान दीजिएगा। तो इसलिए और से साउंड आ रहा था। तो इसके वजह से अगर नीचे वाला टॉर्च हिलता है तो ऊपर में ये जो पिन रहता है जो गियर में परफेक्टली नहीं बिठता है, तो इसके वजह से ये गियर खराब हो गया है। तो ये मेन चीज़ है। एक देखिए छोटा चीज़ जो रहता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसको आप अगर रिप्लेस नहीं करोगे, चेंज नहीं करोगे, या फिर इसको भी आप यूज करोगे, क्योंकि ये कस्टमर ने शायद जो जहाँ पे मशीन रिपेयर करने के लिए गया था, क्योंकि ये इतना डैमेज नहीं होगा कभी भी, तो ये गया था वो इसको दोबारा ऐसे ही लगा लिया है। तो ये ध्यान दीजिएगा, अगर आपके पास मशीन आ रहा है तो ये चेक कीजिए, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट रहता है। और उसका सेल रिंग, यहाँ पे देखिए सेल रिंग ये भी इंपॉर्टेंट रहता है। और बेरिंग तो आपको जरूर आपको चेक करना है, लेकिन ये देखिए बेरिंग अगर यहाँ पे बेरिंग सही है आप रीयूज कर सकते हो, लेकिन ये देखिए हिलता है, तो अगर ये सेव कर लेगा, अगर ये रहेगा अच्छा तो इसको सेव कर लेगा, अगर ये नहीं रहेगा तो इसको सेव नहीं कर पाएगा। ओके, तो यहाँ पे हमको इसमें दिक्कत लगा कि इसमें आर्मेचर में कोई दिक्कत नहीं, कॉइल में कोई दिक्कत नहीं, इसमें दिक्कत है तो इसका गियर और उसका सेल रिंग और उसका कार्बन, इसको हमको चेंज करना है। और उससे पहले दोस्तों आपको इसको पूरा क्लीन करना है परफेक्टली। यहाँ पे भाई ने बोला है कि आपको जो भी डालना है भाई ओरिजिनल ही डालिए, तो मैं उसका गियर पिनियन जो रहता है ये ओरिजिनल है, और इसका कार्बन ये भी ओरिजिनल है, और ये दोनों बेरिंग ये भी ओरिजिनल है, बोस का ही है। ओके, आप चेक कर सकते हो, ये बोस का ओरिजिनल बेरिंग है। ओके, तो ये दोनों बेरिंग ओरिजिनल है, तो इसका सेलिंग भी ओरिजिनल है, और ये इसका रबरिंग भी ओरिजिनल है। तो इसको मैं सब ओरिजिनल डालने वाला हूँ। और यहाँ पे देखिए मैं आपको कॉइल का पोजीशन मैं बताऊँ, यहाँ पे कॉइल बिल्कुल सही सलामत है, लेकिन इसमें ये जो पिन रहता है सर, यहाँ पे देखिए, और ये जो पिन है, तो ये पिन थोड़ा डैमेज हो गया, तो इसका काम मैं कर दूंगा। इसको कैसे रिपेयर कर पाएंगे, शायद ये थोड़ा ये हो गया, तो इसको कैसे रिपेयर हो पाएगा या फिर रिप्लेस हो पाएगा वो मैं चेक करूँगा, परफेक्टली परमानेंटली काम करूँगा। और यहाँ पे मैं आर्मेचर आपको दिखाऊँ, यहाँ पे देखिए ये आर्मेचर है, और ये आर्मेचर ओरिजिनल आर्मेचर है। यहाँ पे मुझे बाहर में जो दिखा कि ये लोकल है, लेकिन ये ओरिजिनल है। और यहाँ पे ये जो कवर रहता है ये देखिए बाहर से आप ऐसे ही पता चलेगा, क्योंकि ओरिजिनल जो आर्मेचर रहता है इसमें यहाँ पे एक जो सेफ्टी गार्ड रहता है, जैसे कि ये बेरिंग अगर टूट जाएगा तो इसके लिए ब्लैक कलर का सेफ्टी गार्ड रहता है, लेकिन ये ओरिजिनल है, लोकल नहीं है, ये ओरिजिनल आर्मेचर है। तो यहाँ पे इसमें जो ये यूज़ किया गया है जो पिनियन गियर वो डुप्लीकेट है, लोकल है। तो अभी हमको क्या करना है, परफेक्टली ये मशीन कोई दिक्कत नहीं, हम इसको यहाँ पे पिट के किसी ने खोला है तो इसके लिए थोड़ा दिक्कत है, हम इसको दोबारा चेक करेंगे, पूरा परफेक्टली काम करके देंगे। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, उसको खोल लेते हैं पिनियन। यहाँ पे थोड़ा मुझे और एक प्रॉब्लम दिख रहा है, अगर वो सही होगा तो कोई दिक्कत नहीं, अगर दिक्कत प्रॉब्लम है तो हमका दिक्कत बहुत करेगा। ओके, ये पिनियन थोड़ा टाइट है, इसको किसी ने पिटा है। देखिए मतलब आपको अगर परफेक्ट काम करना नहीं आता है तो मत कीजिए, नहीं तो ये बहुत डैमेज होता है मशीन। यहाँ से देखिए इसको कितने पिट के थोड़ा इसका जो मुझे लग रहा है बाहर से कि उसका जो ये थ्रेड रहता है वो उसको थोड़ा बैंड कर लिया गया है। तो मैं उसको कैसे रिपेयर हो पाएगा मैं चेक करूँगा। यहाँ पे देखिए क्योंकि ये घुमा रहा हूँ तो ये थोड़ा ऐसे हिल रहा है। ओके, तो यहाँ से नहीं निकल रहा है, मतलब ये थोड़ा बैंड है, इसका जो पिनियन जहाँ पे लगता है ये जो पोजीशन रहता है शाफ्ट वो थोड़ा बैंड है। ये बहुत टाइट है, तो हमको उसको ट्राई करेंगे भाई इसमें पकड़ने के लिए। यहाँ से भाई इसमें उसको पकड़ने के लिए कोशिश करेंगे, ये पकड़ जाएगा शायद। चलो पकड़ गया, ये सेट हो गया। तो अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा इसको प्रेस करेंगे निकालने के लिए, कोशिश करेंगे यहाँ पे निकालने के लिए। यहाँ से निकल रहा है,
ओके, यहाँ से देखिए, हाँ इसका जो यहाँ पे देखिए पिनियन जहाँ पे लगता है और ये थ्रेड है, इसको थोड़ा किसी ने पीटा है तो इसके वजह से ये थोड़ा बेंड हो गया। लेकिन इसमें ये जो पोजीशन रहता है ये शायद सही है, ये सही है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ऊपर में जो घाटी रहता है, जो जहाँ पे ये थ्रेड रहता है वो डैमेज हो गया है, लेकिन ये जो पोजीशन रहता है ये बिल्कुल सही सलामत है। तो अभी हम इसमें लगाएंगे जो गियर पिनियन लगाएंगे, अगर ये थोड़ा बेंड रहेगा तो ये डैमेज कर सकता है, लेकिन ये डैमेज हुआ है तो नीचे वाला के लिए, तो जो मुझे लगता है, मेरा जो एक्सपीरियंस है, तो ये कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए इसको हम जो ये बेरिंग है उसको भी निकालते हैं। और बेरिंग को निकाल के लिए तो नीचे से यहाँ से देखिए निकल गया, और यहाँ पर देखिए ये भी डैमेज हो चुका है। इसको भी हमको चेंज करना है। यहाँ पर देखिए ये ख़राब हो चुका है, इसको भी हमको चेंज करना है, क्योंकि दोस्तों जो भी प्रॉब्लम है इसको हमको सॉल्व करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए ये जो फैन है तो यहाँ पे भी ये थोड़ा डैमेज हो चुका है, इसको भी हमको रिप्लेस करना है। चलिए ये तो हमको मिल जाएगा तो हम इसको रिप्लेस करेंगे। चलिए इसको हमको क्लीन करेंगे, इसको बिठाएंगे। तो देखिए इसको आपको जो हाइड्रोलिक जैक है उसमें आपको बिठाना पड़ेगा। तो बहुत सारा वीडियो में बताया हूँ। ओके, यहाँ पे देखिए मेरे पास एक पुराना आर्मेचर है, इसका जो फैन है इसको हमको निकाल के यहाँ से लगाना है, यहाँ पे लगाना है। और ये जो देखिए आर्मेचर का यहाँ पे इसका फैन निकालेंगे, तो निकालने के लिए यहाँ से पीटेंगे। ये पूरा डैमेज हो चुका है तो पीट सकते हो यहाँ से, तो ये आसानी से निकल जाएगा। तो इसको भी हमको क्लीन करना है, क्लीन करके फिटिंग करना है। और इसको आपको डीजल या फिर मिट्टी का जो किरासन रहता है उसमें क्लीन कर सकते हो। तो हमको इसको क्लीन करके इसको निकल के मैं आपको दिखा रहा हूँ। ओके, तो यहाँ से देखिए ये जो हेड है, गियर हाउसिंग है, इसको पूरा प्रॉपरली मैं इसको क्लीन कर चुका हूँ। अब मैं आपको एक प्रॉब्लम दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए पॉन्च मार के इसको निकाला गया है, तो ये जिसने खोला है तो इसको खोलने का भी मालूम नहीं है। तो दोस्तों अगर आपको उसके 4 स्क्रू निकालने के बाद इसका जो बेरिंग होल्डर निकालना है, तो यहाँ से आप पीट सकते हो, यहाँ से पीट सकते हो, यहाँ से पीट सकते हो, तो थोड़ा थोड़ा ऊपर निकल जाएगा। लेकिन यहाँ से पॉन्च मार के निकालोगे बहुत दिक्कत करेगा, क्योंकि ऊपर से पीटोगे तो आसानी से ऊपर ऑटोमेटिक ऊपर आ जाएगा। यहाँ से आप पॉन्च मार के निकालोगे तो बहुत दिक्कत करेगा। निकल तो जाएगा लेकिन ये से डैमेज कर देगा। ये देखिए डैमेज हो चुका है, हमें पॉन्च मारा गया है, तो यहाँ से इसको उखाड़ के निकाला गया है। लेकिन यहाँ से अगर यहाँ पे अगर पीट लोगे तो ये ऑटोमेटिक निकल जाएगा। तो चलिए ये बात अलग है। तो यहाँ पे ये देखिए जो फैन है, तो यहाँ से ये ख़राब हो गया था, तो इसके बाद से मैं इसको रिप्लेस करके इसको अब लगाने वाला हूँ मैं। और यहाँ से आपको थोड़ा क्लीन कर लीजिए, मैं भूल गया था इसको क्लीन करने के लिए। तो यहाँ से अभी मैं क्लीन कर लेता हूँ। यहाँ से देखिए मैं उसको क्लीन कर चुका हूँ। और ये दोस्तों ये जो फैन रहता है वो आर्मेचर के साथ सेट आता है, वो ये नया नहीं मिलेगा अलग सा। आपको ये करना है, कोई अगर आपका आर्मेचर में कम्यूटेटर ख़राब है, आप चेंज किए हो, तो इसका ओरिजिनल फैन आपको यहाँ पे ओरिजिनल लगाना है। अगर ये आर्मेचर आपका ओरिजिनल है तो आपको ओरिजिनल ही फैन लगाना पड़ेगा, लोकल नहीं लगेगा। तो ये ओरिजिनल ही है तो ये आसानी से लग जाएगा। तो इसको मैं थोड़ा क्लीन कर लेता हूँ। ये जो घाटी रहता है इसको हमको यहाँ पर थोड़ा क्लीन करना है। ओके, तो फिर आपको ये जो घाटी में कोई भी तरफ आप उसको घुसा के प्रेस कर लीजिए, ये ऑटोमेटिक प्रेस हो जाएगा। यहाँ पे देखिए थोड़ा ये बेंड दिख रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा मुझे डाउट रहता है, क्योंकि अगर आप परफेक्टली काम करना चाहते हो तो थोड़ा दिक्कत होता है। तो ये जो प्रॉब्लम है तो ये सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ये जो पोजीशन है वो सीधा है, यहाँ पे थोड़ा बेंड हुआ है, क्योंकि ये जो भी है इसको पीट के ही कोई दिक्कत है, कोई क्या है मुझे पता नहीं, इसको पीटा है। ओके, पता नहीं इसको कैसे क्यों पीटा है, लेकिन इसको पीटा गया है तो इसके वजह से यहाँ पे बेंड हो गया है। तो अभी हमको क्या करना है, गियर की तरफ से जाना है। गियर हमारा यहाँ पे जो गियर है यहाँ पे देखिए ये ख़राब हो गया, तो इसके वजह से मैं सोच रहा हूँ कि इसमें ओरिजिनल गियर डालूँ। कि ये देखिए ये बोस का ओरिजिनल है, लेकिन तो इसमें एक दिक्कत है कि उसका जो बेरिंग होल्डर में खोला, तो खोलने के बाद यहाँ पे पता चला कि थोड़ा यहाँ पर टाल रहता है, ये देखिए थोड़ा हिल रहा है। इसको हम यूज़ भी कर सकते हैं, चला भी सकते हैं, लेकिन इसमें लगभग ये 4 महीना 3 महीने के बाद ये तोड़ भी सकता है, या फिर कोई हैवी प्रेशर पड़ने के बाद ये तोड़ सकता है। लेकिन इसमें बहुत महंगा हो जाएगा, क्योंकि ये गियर आपका हो गया 460 रुपया। ये MRP में बेचते हैं, और ये 10% भी हमारा प्रॉफिट इसमें नहीं रहता है। तो 460 रुपया इसमें गियर हो गया। ये चलो 10-20 रुपया डिस्काउंट हो जाएगा। फिर इसमें आपका ये जो बेरिंग होल्डर ओरिजिनल रहता है वो ये लगभग 350 के आसपास आएगा मिनिमम, 360 350 या फिर 400 के आसपास आएगा, मेरे पास है। लेकिन मैं सोच रहा हूँ ये दोनों, फिर ये कार्बन या फिर बेरिंग बहुत महंगा हो जाएगा। तो इसके वजह से मैं ये सोच रहा था कि इसको अगर हम ओरिजिनल डाल के ये जो गियर है उसको लोकल डाल दो, क्योंकि गियर लोकल डालने से कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये गियर अगर आप परफेक्टली फिटिंग कर पाओगे तो आपका मशीन
कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है, परफेक्टली चलेगा। तो इसके बाद से मैं इसको ओरिजिनल डालूंगा और इसको हम लोकल यूज़ करेंगे, लोकल का अच्छा क्वालिटी का यूज़ करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए वहीं करते हैं, क्योंकि हमको खर्चा भी देखना पड़ेगा, अगर खर्चा ज़्यादा हो जाएगा तो दिक्कत करेगा। तो कम खर्चा में हम कैसे परफेक्टली काम कर पाएंगे वो आपको दिखाऊंगा मैं। तो इसको हमको नई फिटिंग करना है। इसके चेंज में हम इसका बेरिंग होल्डर चेंज करेंगे, क्योंकि गियर से ज़्यादा बेरिंग होल्डर में प्रेशर पड़ता है। और गियर कोई दिक्कत नहीं होगा, अगर हम लोकल भी डाल देंगे ना तो लोकल का अच्छा क्वालिटी में डाल दूंगा, लेकिन ये बेरिंग होल्डर ओरिजिनल होना चाहिए। नहीं होगा तो बार बार टूटेगा, फिर ये दिक्कत करेगा। तो चलिए इसको हम चेंज करेंगे, इसको हम लोकल डालेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो बोस का ये ओरिजिनल बेरिंग होल्डर है, उसको मैं फाड़ लेता हूँ। और यहाँ पे देखिए आपका इंक्लूडिंग स्क्रू के साथ आएगा। ओके, ये देखिए स्क्रू, उसमें वाशर वगैरह सब आता है। ये देखिए उसका स्क्रू और ये बेरिंग होल्डर, और फिर छोटा सा वाशर भी आता है। यहाँ पे देखिए सर, ये रबरिंग आता है जो यहाँ पे लगता है अगर आपका ग्रीस लीकेज करे। सर यहाँ पे निकल गिर गया, तो आप ग्रीस लीकेज करे तो आप इसको ज़रूर लगाइए, नहीं तो ये ग्रीस लीकेज करेगा। ओके, यहाँ पे ये लग गया। तो चलिए ये ओरिजिनल बोस का ही है। ओके, तो ये देखिए। ओके, तो इसको इसके ऊपर यहाँ पे ये लगेगा, तो ये वाशर, तो यहाँ पे ये लगेगा, ऐसे आप लगा सकते हो। फिर उसके ऊपर हमारा ये स्पिंडल लगेगा, ये देखिए स्पिंडल, तो ऊपर में यहाँ पे लगा सकते हो। फिर आपको इसको प्रेस करके लगाना है, क्योंकि मैं जब बहुत सारा वीडियो में बताया हूँ, अगर आपको कोई फिटिंग का मालूम नहीं है, परफेक्टली काम नहीं कर पाए, सबसे पहले इसको बिठाइए। आप गियर लगा के नहीं, मत लगा के इसको बिठाइए, लेकिन मैं गियर लगा के बिठाऊंगा, क्योंकि फुल एक्सपेंस है मेरा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। इसको यहाँ पर देखिए मैं ये लोकल यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत महंगा हो जाएगा, कस्टमर को भी हमको देखना पड़ता है, क्योंकि हम काम करते हैं, इसका मतलब सब कुछ चेंज कर देंगे या करेंगे वो बात नहीं है। हमको परफेक्टली काम करना है, फिर इसको परफेक्टली भी हमको सस्ता में काम करना है। जो ओरिजिनल चलेगा वो हम ओरिजिनल डालेंगे, जो लोकल में भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, तो भी उसको लोकल डालेंगे। तो ऐसा आप प्रेस करके हाइड्रोलिक जैक में बिठा सकते हो। मैं प्रेस करके बिठा के ले आता हूँ। तो यहाँ पे देखिए प्रेस हो रहा है, तो कितना साउंड हो रहा है, तो ये होना चाहिए। नहीं होगा तो ये स्मूथली जाएगा, तो फिर ये दिक्कत होगा। ये जो प्रेस का साउंड रहता है वो इम्पोर्टेंट है, मतलब ये बहुत और सा आवाज़ करेगा, जैसे कि आपको लगेगा ये टूट गया है, लेकिन ये टूटा नहीं है, परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो यहाँ पे ये बैठ गया है पूरा परफेक्ट तरीके से, इसको बैठा दिया। और ये देखिए गियर से थोड़ा 1 mm से थोड़ा ऊपर रहेगा ये जो स्पिंडल है, तो ये है, तो और कोई दिक्कत नहीं, इसको हम यूज़ कर सकते हैं। तो इसीलिए मैं इसको दोस्तों गियर को लोकल डाला, क्योंकि गियर बहुत महंगा है। और इसके वजह से दोस्तों गियर आप परफेक्टली फिटिंग कर लोगे तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, बहुत टाइम के लिए चलेगा। लेकिन ये बेरिंग होल्डर आप लोकल लगाओगे तो थोड़ा प्रेशर में ये बार बार टूटेगा। लोकल मत यूज़ कीजिए, अगर कस्टमर बोला तो ज़रूर यूज़ कीजिए। इसका मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ज़्यादा खर्चा हो जाएगा, तो कम खर्चा के लिए आप लोकल यूज़ करोगे तो ये दिक्कत होता है, तो टूटता है, बहुत टूटता है। तो इसके बाद से आप अगर इसको कास्ट आयरन यूज़ करके आप हेवी वाला कोई बेरिंग डाल रहे हो तो सही बात है, लेकिन ये प्लास्टिक का लोकल यूज़ करोगे तो कभी कभी ये टूट भी जाता है, मतलब बहुत टाइम में ये टूटता है, बहुत टाइम टूटता है, ख़राब होता है। तो लेकिन ये ओरिजिनल यूज़ करोगे चांस नहीं है तोड़ने का। तो अगर ये थोड़ा बेंड भी हो जाएगा ना तो ये बहुत सालों का मशीन, ये ओरिजिनल है, लोकल नहीं है, फिर भी ये नहीं टूटा है, क्योंकि हम इसको रीयूज़ भी कर सकते हैं। लेकिन ये यहाँ पे डैमेज हो गया है, तो यहाँ पे ये देखिए ये साइड से भी ख़राब हो गया है, तो ये भी ऊपर नीचे हो रहा है। ओके, ये देखिए बेरिंग ऊपर नीचे भी हो रहा है। ओके, ये ऊपर नीचे हो रहा है और यहाँ से ये भी टाल हो रहा है, तो इसलिए मैं उसको क्या किया, उसको चेंज कर लिया। और ये जो गियर है, गियर के मैं बारे में बोलूँ, अगर आप लोकल यूज करोगे, परफेक्ट आपको फिटिंग करना है, सब कुछ सही करना है, तो फिर ये चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो सेम चीज़ मैं यहाँ पे यूज़ किया, मैं इसको ओरिजिनल लगा के इसको लोकल लगाया। तो बाद में आपको फिटिंग करके पूरा स्मूथली चला के आपको दिखाऊंगा।
ओके दोस्तों, यहाँ पे देखिए मैं उसका बेरिंग निकाल चुका हूँ, मैं थोड़ा क्लीन कर लिया। तो यहाँ से और ये नया बेरिंग है और ये पुराना बेरिंग है और ये बोस का ही बेरिंग है, ओरिजिनल बेरिंग है यहाँ पे देखिए। और ये एससीएच का बेरिंग यूज़ किया गया है। ओके, एससीएच का बेरिंग है, लेकिन ये बोस का बेरिंग है। तो यहाँ पे हम बोस का बेरिंग को यहाँ पे लगाएंगे और ये यहाँ से हम ऐसे ही पीट सकते हैं। तो ये एक तरीका है जो हर वीडियो में आपको बता रहा हूँ कि बेरिंग को कैसे पीटा जाता है। अगर बेरिंग ऐसे आप पीटोगे तो बिल्कुल भी कोई चांस नहीं है आपका ये डैमेज होने का, ध्यान दीजिएगा। ओके, ऐसे ही आप पीट सकते हो पूरा, कोई भी चांस नहीं है आपका बेरिंग डैमेज होगा कि कुछ, कोई भी दिक्कत नहीं होगा यहाँ पे। अभी हमको क्या करना है, थोड़ा अंदर से अंदर लेना है क्योंकि ये थोड़ा बाहर निकलना चाहिए। तो यहाँ से ओके परफेक्ट, ये हो गया। तो फिर हम क्या करेंगे, उसका एयर डिफ्लेक्टर जो जैसे कि आपको मैं बताया था, ये नया है और ये पुराना है और यहाँ से ये डैमेज हो चुका है कि ये ऐसे रहना चाहिए। यहाँ पे देखिए डिफरेंस, दोनों में डिफरेंस आप देख सकते हो, देखिए दोनों में आप डिफरेंस देख सकते हो। ये ख़राब हो चुका है और ये नया है। तो यहाँ पे देखिए ये जो घाटी रहता है जहाँ पे बेरिंग बिटता है, तो ये ख़राब हो चुका है, यहाँ पे ये ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पे ये अच्छा है, तो इसको हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे ऐसे ही जो घाटी रहता है ये क्लीन होना चाहिए और ये जो घाटी रहता है ये क्लीन होना चाहिए। ये आर्मेचर और इसका एयर डिफ्लेक्टर पर घाटी क्लीन होगा तो ऐसे ये घूमेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी हम ऐसे लगाएंगे। तो उसका पुराना बेरिंग यहाँ पे देख सकते हो, ये पुराना बेरिंग है। तो ये मैं नया बेरिंग बोस का ही यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे देखिए। और यहाँ से उसका वाशर के साथ मैं बोस का यूज़ करूँगा, इसका बोस का ये वाशर है तो इसमें लगाऊंगा। इसको नहीं लगाओगे तो कोई दिक्कत नहीं, तो लगाओगे कोई भी इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप इसको लगा लीजिए, ओके ऐसा लगा लीजिए। फिर उसके ऊपर आपको पिनियन लगाना है। देखिए ये पुराना पिनियन है और ये नया पिनियन है। जो गियर, अगर आप गियर चेंज किए हो तो पिनियन को ज़रूर चेंज कीजिए। अभी ये मत सोचिए कि ये इसका पिनियन सही है तो हम इसी पिनियन की यूज़ करेंगे, लेकिन ये गलत बात है। अगर आप पिनियन आर्मेचर में मशीन में आप अगर नया गियर लगा रहे हो तो नया पिनियन भी लगाइए, क्योंकि गियर के साथ पिनियन आता है। तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम था तो हम इसको थोड़ा पीट के हम लगाएंगे। थोड़ा आपको प्रेशर, बिना प्रेशर में आपको पीटना है। देखिए डैमेज हुआ है तो आर्मेचर डैमेज है तो इसका सोल्यूशन ये आपको क्या करना पड़ेगा, आर्मेचर को चेंज करना पड़ेगा। तो ये छोटा सा प्रॉब्लम है तो ये सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है ऐसे। ओके, ये नीचे से देखिए, नीचे से बिल्कुल सही है, सीधा है, लेकिन ऊपर में थोड़ा बेंड हुआ है तो इसमें कोई फ़र्क नहीं, कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो यहाँ से हम उसका थ्रेड लगाएंगे, नॉट लगाएंगे। तो यहाँ से लगाने में थोड़ा दिक्कत हो सकता है। ओके, यहाँ से हम ये 10 नंबर यूज़ करेंगे और थोड़ा प्रेस करके आपको लगाना पड़ेगा। और ये देखिए इसीलिए मैं उसका स्लाइड रेंच में यूज़ नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए गोटी में हमको थोड़ा प्रेस करके लगाना पड़ेगा। ओके, ये 10 नंबर है और यहाँ से ऐसे ही आप प्रेस करके लगाइए तो ये लग जाएगा। बस उसका ऊपर वाला थ्रेड ही प्रॉब्लम था। ओके, परफेक्टली टाइट कर लीजिए। बहुत बड़ा वीडियो होने वाला है। ओके, अभी हमको क्या करना है, इसका जो सेल्डिंग है तो ये भी थोड़ा ख़राब है, डैमेज है, तो इसकी वजह से मैं ये नया सेलिंग लगा रहा हूँ। तो यहाँ से आप घुमा सकते हो। अगर देखिए आप मशीन को फिटिंग किए हो, आर्मेचर को फिटिंग किए हो, तो यहाँ से आप घुमाओगे तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि आपका मशीन बिल्कुल जो आपका आर्मेचर या डिफ्लेक्टर, बेरिंग और उसका पिनियन सही से फिटिंग हुआ नहीं हुआ है। देखिए घुमा दीजिए बिना साउंड से, अगर ये घूम रहा है सेलिंग देने के बाद। ओके, सेलिंग निकाल के बाद साउंड होगा, सेलिंग दे दोगी तो ये हिलेगा नहीं है और बिना साउंड में ये घूमेगा। ओके, कोई दिक्कत नहीं। अभी देखिए मेन प्रॉब्लम जो था यहाँ पे, ये जो रबरिंग है तो ये डैमेज था, तो इसकी वजह से मैं बोस का ही ओरिजिनल रबरिंग यहाँ पे लगा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए ये हो गया। अभी आपको इसको साइड करना है सब कुछ। ओके, यहाँ पे देखिए ये क्लीन हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, उसका कॉइल,
कॉइल में एक प्रॉब्लम था जो मैं आपको दिखाऊंगा अभी। और ये देखिए, ये जो उसका पत्ती है, उसका कनेक्टर है, वो थोड़ा फ्लैट हो गया था, जला नहीं है, फ्लैट हो गया था। तो इसको हमको थोड़ा अंदर तरफ थोड़ा घुसा देना है। ओके, दूसरी तरफ हमको थोड़ा करना है। सावधानी से आपको करना पड़ेगा, नहीं तो ये ख़राब भी हो सकता है। तो ये हो गया। देखिए, अगर नहीं होगा तो बाद में अभी आप उसको ऐसे फिटिंग करने के बाद भी उसको चेंज कर सकते हो, इसमें कोई बड़ा नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको हमको सीधा करना है, तार को ऐसे लीड को सीधा करना है। बोस का ओरिजिनल कॉइल है ये, ऐसे दोनों दो तरफ से आता है। सिंगल अगर लोकल कॉइल होगा तो इसका ये सेट आता है, ओके, एक जैसा आएगा। लेकिन ये कॉइल दो बोस का ओरिजिनल, तो इसे दो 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 साइज में आता है। देखिए, मतलब दो चीज़ है यहाँ पे, एक कॉइल यहाँ पे और एक कॉइल यहाँ पे, और लोकल होगा तो सेट आता है, ऐसे जॉइंट होता है। ओके, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। तो इसको हमको यहाँ पे लगाना है, सीधा करना है आपको। सबसे पहले आप ध्यान दीजिएगा, आप यहाँ पे एक जो स्विच का बटन रहता है, इसमें इसका रॉड रहता है यहाँ पे, देखिए। तो ये रॉड के जो रॉड है, तो ये जो थोड़ा नीचे अंदर है, घुसा है, तो यहाँ ये इस तरफ आएगा। तो इस तरफ ये लगा नहीं सकते वैसे, तो ऐसे ही आपको लगाना पड़ेगा। और ये दो, यहाँ पे एक होल है और यहाँ पे एक होल है, तो ये होल में ये बड़ा वाला तार निकलेगा, और दूसरे साइड में जो होल है, ये छोटा वाला तार निकलेगा। तो ये देखिए, आप किसी तरफ ऐसे लगा सकते हो, नहीं तो ऐसे भी लगा सकते हो। मैं ऐसे लगा रहा हूँ, ये देखिए। लेकिन इसमें जो रॉड है, तो ये पोजीशन, नहीं तो ये पोजीशन में रहना चाहिए। यहाँ पे ये लगा लिया। देखिए, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, पूरा कोई भी दिक्कत है इसमें, पूरा आपका सब कुछ डाउट क्लियर होने वाला है, क्योंकि सब कुछ मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। ओके, ये ढीला होने से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये हिलना नहीं चाहिए। देखिए, ये नहीं हिल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, ये ढीला चला गया भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये हिलना नहीं चाहिए। नहीं हिलना, यहाँ देखिए, नहीं हिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे अगर थोड़ा ढीला भी जा रहा है ना, तो आप यहाँ पे एयर डिफ्लेक्टर, देखिए ये एयर डिफ्लेक्टर है। और ये ध्यान दीजिए दोस्तों, अगर ये एयर डिफ्लेक्टर है, ये बड़ा होल हो जाएगा तो आपका दिक्कत करेगा। तो ये देखिए, बड़ा होल नहीं है इसमें, तो आप उसको रीयूज कर सकते हो। देखिए, बड़ा होल नहीं है। अगर यहाँ से ये पूरा ख़राब हो जाएगा तो आप चेंज कर सकते हो। तो अभी देखिए, ये जो घाटी रहता है और यहाँ पे ये रहेगा, ऐसे बैठेगा, तो आप इसको फिक्स कर लोगे तो आपका कॉइल हिलने वाला नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम क्या करेंगे, उसको वायरिंग करेंगे। तो यहाँ से देखिए, ये जो कॉइल का जो पहला बड़ा लेड रहता है, तो यहाँ से वायरिंग कीजिए उसको, ऐसे ये घाटी में रहेगा। तो फिर यहाँ से एक पॉइंट और थोड़ा घुमा के, और यहाँ से एक लग जाएगा आपका स्विच का कनेक्टर में। ओके, तो यहाँ से आप लगा सकते हो। कोई भी पेचकस लीजिए और यहाँ से उसको थोड़ा प्रेस कर लीजिए, अंदर चलेगा। नहीं जा रहा है तो थोड़ा उसका स्विच का जो कनेक्टर ऊपर उठा लीजिए, फिर आसानी से चला जाएगा। ओके, दूसरी तरफ आपको सेम उसी का अपोजिट में आपको ये बड़ा वाला तार मिल जाएगा। तो यहाँ से इसको वायरिंग करके यहाँ से लाना है। ओके, ला के ये देखिए, ये जो आपका डैमेज हुआ था वही चीज़ है, तो आपको इसको थोड़ा सावधानी से लगाना है। अगर कोई ये ढीला हो रहा है, दोनों जो ये 4 ठो से कोई भी आपका ये क्लैंप ढीला हो रहा है, तो आपको उसको रिप्लेस करना है, चेंज करना है, नहीं तो ये जल जाएगा बाद में। यहाँ से हम लगाएंगे। ओके, अगर ये ढीला होगा तो मैं चेंज करूँगा, ढीला नहीं है तो आप कोई दिक्कत नहीं, आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे देखिए, मैं थोड़ा उसको प्रेस कर लेता हूँ ताकि फिक्स हो जाए। ओके, और कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो यहाँ से आपको इसका नेक्स्ट तार आप यहाँ से जो निकलता है, डायरेक्ट यहाँ पे कार्बन होल्डर में लग जाएगा। दूसरी तरह यहाँ से आपको निकलता है और इसका भी कार्बन होल्डर में ये लग जाएगा। मतलब कार्बन होल्डर के पास में जो कनेक्टर निकलता है वो कार्बन होल्डर में लगेगा। फिर आपको इस यहाँ पे वायरिंग करना है, और ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ से इसको वायरिंग कर दीजिए, ये रह जाएगा। ओके, तो ये रेडी हो जाएगा। अभी हमको क्या करना है, आर्मेचर घुसाना है, पूरा स्मूथली घुसेगा आर्मेचर। देखिए, अगर आपको सब कुछ सही से फिटिंग की हो, सब कुछ सही है, तो आर्मेचर आपका पूरा स्मूथली घुसने वाला है। ओके, ये देखिए, पूरा स्मूथली। ओके, और ये स्मूथली घूमने वाला भी है। ओके, यहाँ पे देखिए, उसका सेलिंग चेक कीजिए और यहाँ से घुमाइए। अगर नहीं घूम रहा है तो पीछे से थोड़ा पीट लीजिए, और अभी देखिए पूरा घूम रहा है, स्मूथली घूम रहा है। ओके, कोई दिक्कत नहीं। अभी ये रेडी हो चुका है। ओके, तो यहाँ से आपको हेड लगाना है। तो हेड
लगा होगी। आप देखिए थोड़ा क्लीन, मैं पूरा क्लीन कर चुका हूँ हेड को, क्योंकि पहले आप पूरा ख़राब था। यहाँ पे ग्रीस वगैरह जो डस्ट है जो गियर से टूटा था वो यहाँ पे रह गया था, तो उसकी वजह से आपको पूरा क्लीन करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे इसको लगा दीजिए। ओके, तो ये लग गया। तो दोनों स्क्रू, चारों स्क्रू आप टाइट कर सकते हो, नहीं तो दो स्क्रू टाइट करके कोई डाउट है तो आप चेक कर सकते हो, दोनों साइड से स्क्रू टाइट चेक कर सकते हो। लेकिन मैं यहाँ पे चारों स्क्रू टाइट करूँगा। फटाफट इसको टाइट कर लेते हैं। तो अगर आपको भी मशीन रिपेयर करना है, आप चाह रहे हो मैं आपका मशीन रिपेयर करूं, तो ज़रूर मुझे मेरे एड्रेस पे भेज सकते हो। एड्रेस आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नहीं तो मैं आपको आप साइड में दिए गए नंबर से मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, व्हाट्सएप कर दीजिए, मैं आपको मेरा एड्रेस दे दूँगा, आप भेज सकते हो मशीन। और भेजने के बाद पूरा परफेक्टली काम करके मैं आपको दे दूँगा। और यहाँ पर देखिए मैं उसका ओरिजिनल कार्बन यूज़ कर रहा हूँ, और ये देखिए ओरिजिनल का रेट आपको यहाँ पर चेक कर सकते हो। और यहाँ पे 118 रुपये उसका ओरिजिनल का रेट है। यहाँ से हम उसका कार्बन लगाएंगे। ओरिजिनल कार्बन है, ओरिजिनल आर्मेचर है, तो ओरिजिनल आपको कार्बन लगाना पड़ेगा। इसमें लोकल कार्बन, यहाँ पे लोकल कार्बन यूज़ किया गया था, और ओरिजिनल लोकल में आप फ़र्क चेक कर सकते हो, यहाँ पे देखिए। ओके, चलो अभी दोस्तों हम क्या करेंगे, दोस्तों अगर आप ऐसे रिपेयर करोगे तो आपका मशीन कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, पूरा परफेक्टली चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ से इसका कार्बन भी ये रेडी हो चुका है अभी। तो अभी हम क्या करेंगे, उसका बैक कवर लगा लेंगे। ये बैक कवर हम यहाँ पे लगा लेते हैं। तो ओके, अभी हम मशीन को थोड़ा टेस्ट कर लेंगे। गियर नहीं लगाया हूँ, फिर भी मैं यहाँ पे टेस्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे सीरीज, ओके अभी ये रेडी हो चुके हैं। अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा इसमें ग्रीस लगाएंगे यहाँ पे, और ग्रीस लगा के गियर लगा लेंगे। और यहाँ पे मेरे पास आइडल का ग्रीस है, जो बहुत महंगा ग्रीस है, स्पेशल मशीन के लिए ही है, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे इसको। तो ग्रीस हमको थोड़ा ज़्यादा यूज़ करना है, क्योंकि पूरा इसको क्लीन हो चुका है। थोड़ा ज़्यादा ग्रीस करोगे तो इसके गियर के अंदर जो चीज़ रहता है, घाटी रहता है, वो उसके अंदर घुस जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अभी हम उसमें लगाएंगे उसका गियर। गियर में भी थोड़ा चारों तरफ दे दीजिए ग्रीस। तो ऐसे देखिए, ये दोनों, ये जो घाटी मिलेगा तो ये पूरा अंदर तरफ रहेगा, अंदर की तरफ, ये प्लेन जो ऊपर की तरफ रहेगा। ओके, तो यहाँ से आप थोड़ा पीट सकते हो। ये देखिए पूरा स्मूथली घुसना चाहिए, लेकिन ये किसी ने भी, कोई भी है, लोग इसको जब खोले हैं तो इसको थोड़ा पीट के निकल आए, तो इसलिए दिक्कत होता है। पूरा स्मूथली घुस गया। ओके, तो अभी हम क्या करेंगे, उसमें 2 स्क्रू टाइट, 4 स्क्रू टाइट करेंगे। और यहाँ पे ये नया वाला 4 स्क्रू है, हम इसको टाइट करेंगे। ओके, तो अभी हम मशीन को चला लेंगे। मैं आपको यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ सीरीज।
जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हो बिल्कुल सही सलामत चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और हीट का ज़रूर चेक कीजिएगा, मशीन चेक करो रिपेयर करे हो तो हीट का ज़रूर चेक कीजिए। और कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ये जो हेड है वो थोड़ा बहुत हीट होता है, लेकिन इसमें हीट भी नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। तो अभी दोस्तों अगर आपको भी कोई मशीन रिपेयर करना है तो मेरे एड्रेस पे आप मशीन भेज सकते हो। 4-6 दिन के अंदर, ये मेरे 5-6 दिन लगता है मेरे पास पहुँचने में, 6 से 7 दिन, एक हफ्ता लगाया। और यहाँ से एक दिन में रिपेयरिंग होके फिर आप वापस चला जाएगा। आपको जो आने का खर्चा आपको देना पड़ेगा, यहाँ से मशीन रिपेयरिंग करके आपको भेजूँगा तो वो मेरे तरफ से रहेगा, और स्पेयर जितने भी लगेगा वो आपको देना पड़ेगा परफेक्ट तरीके से। जैसे कि आप ये वीडियो में देखा कि पूरा परफेक्ट तरीके से रिपेयर किया गया, तो उसी हिसाब से आपको रिपेयर किया जाएगा। तो एड्रेस मेरा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो ज़रूर चेक कीजिए। थैंक यू।